जब आप किसी व्यक्ति पे कॉल करते हैं तो आपको गाना सुनाई देता है। ठीक उसी प्रकार आज के इस वीडियो में आपको सिखाएंगे कि जब आपके मोबाइल पे कोई भी व्यक्ति आपका फ्रेंड या कोई भी हो फ़ोन करेगा तो आपके मोबाइल में जो गाना सेट रहेगा वही गाना उसे सुनाई देगा जब वो कॉल करेगा तो इस वीडियो में आपको मैं सिखाऊंगा आसान तरीक़े से। तो चलिए शुरू करते हैं और आज के इस वीडियो में आपको सिखाते हैं। तो सबसे पहले आपके फ़ोन में प्ले स्टोर होगा, तो आपको प्ले स्टोर को ओपन करना है। तो यहाँ पे आप देखेंगे कि हमारे फ़ोन में प्ले स्टोर है, तो हम इस पर क्लिक करेंगे और क्लिक करने के बाद यहाँ पे सर्च का ऑप्शन है, इस पर हम लिखेंगे जियो सावन। ठीक है, अगर आप जियो का सिम चलाते हैं तो आप लोग जियो सावन ऐप डाउनलोड कीजिएगा। ठीक है, तो यहाँ पे जब आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे जो ओपन का ऑप्शन दिखा रहा है, यहाँ पे इस पे आपको इंस्टॉल का ऑप्शन दिखाई देगा, यानी डाउनलोड करने का। तो आपको इसको इंस्टॉल कर लेना है। उसके बाद यहाँ पे ओपन का ऑप्शन दिखाई देगा, तो यहाँ पे हम पहले से कर चुके हैं, तो ओपन के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे और इस पे क्लिक करने के बाद इस ऐप के अंदर हम प्रवेश कर जाएंगे। ठीक है, और यहाँ पे आपका जो मोबाइल नंबर है उसको इसमें डाल लेना है। अगर आप गूगल से साइन इन करना चाहते हैं तो गूगल का भी ऑप्शन है और फेसबुक का भी ऑप्शन है। तो आपको यहाँ पे मोबाइल नंबर से साइन इन करना है, तो यहाँ पे हम ऐड करेंगे। उसके बाद OTP आएगा और इसमें अपने आप OTP चला जाएगा। उसके बाद यहाँ पे इसके अंदर आपको बहुत सारे गाने हिंदी, भोजपुरी, तेलुगु, तमिल, जितने भी भाषा के गाना है और जितने भी सिंगर है इंडिया में, वर्ल्ड वाइड में, यानी पूरे देश में जितने भी सिंगर हैं, नए पुराने, भोजपुरी जो भी हो, उनका इसमें गाना मिल जाएगा। और जो ट्रेंडिंग में गाना है यानी न्यू गाना है जो लॉन्च हुआ है वो भी गाना यहाँ पे मिल जाएगा। तो आपको क्या करना है कि जो गाना आपको सेट करना है उस गाने वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। ठीक है, तो यहाँ पे आप देखेंगे कि बहुत सारा गाना है, तो अगर आपको सेट करना है जो भी गाना उस पर क्लिक करना है। तो यहाँ पे आप देखेंगे कि एक गाना है, तो हम इस पर क्लिक करेंगे और इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पे कुछ इस प्रकार आपको दिखाई देगा, यहाँ पे आप देख सकते हैं। तो आपको अगर इसमें से सेट करना है तो आपको इसके बगल में 3 डॉट का ऑप्शन दिखाई देगा, आपको इसी पे क्लिक करना है। तो हम यहाँ पे क्लिक करेंगे। ठीक है, तो यहाँ पे 3 डॉट पे क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पे एक ऑप्शन आपको दिखाई देगा जियो टोन रिंगटोन। ठीक है, यहाँ पे ऑप्शन है जियो रिंगटोन, तो आपको इस पे क्लिक करना है और इस पे जब आप क्लिक करेंगे तो इसमें सेट करने का ऑप्शन आएगा। यहाँ पे देख सकते हैं सेट का ऑप्शन आपको स्पष्ट दिख रहा होगा, यहाँ पे आप देख सकते हैं। तो आपको इसमें से कोई एक लाइन पे क्लिक करना है और उसके बगल में जो सेट का ऑप्शन है SET सेट का ऑप्शन, इस पे क्लिक करना है और इस पे जब क्लिक करेंगे वो सेट हो जाएगा। ठीक है, तो ये बहुत सिंपल तरीका है। तो इसमें आपको सेट करने का तरीका बता रहा हूँ, आप कर सकते हैं। तो इसमें बहुत सारा गाना है, तो इसमें ये गाना पसंद हमको नहीं है, कोई दूसरा पसंद है। तो जैसे कि यहाँ पे बहुत सारा है, देख सकते हैं बहुत सारा भोजपुरी भी सिंगर है, उनका भी मिल जाएगा, यहाँ पे आप देख सकते हैं। तो हम एक भक्ति सॉन्ग सेट करेंगे, तो यहाँ पे राम वाला सॉन्ग है, तो हम इस पर क्लिक करेंगे और इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पे सेट का ऑप्शन है, तो हम इस पर क्लिक करेंगे और ये कुछ देर में सेट हो जाएगा। और यहाँ पे मैसेज भी आ गया कि आपने ये गाना सेट किया है और आपके मोबाइल में कोई व्यक्ति फ़ोन करेगा तो ये गाना बजेगा और उसे सुनाई देगा। तो आपको इधर से बाहर आ जाना है और यहाँ पे आपको मैं केवल जियो के लिए बताया हूँ। अगर आप एयरटेल का सिम चलाते हैं तो आपको एयरटेल के लिए बता देता हूँ। सेट करने का तरीका है वो आसान है। तो जैसे कि यहाँ पे आप देख सकते हैं कि प्ले स्टोर में आना है और अगर आप जियो का सिम चलाते हैं तो जियो का मैं सेट करके बता दिया। और यहाँ पे एयरटेल के लिए बताता हूँ, एयरटेल ऐप, और यहाँ पे देख सकते हैं एयरटेल के लिए है, तो आप यहाँ से भी सेट कर सकते हैं। और एक ऑप्शन है विंक म्यूजिक का, WYNK और म्यूज़िक। ठीक है, और यहाँ पे आपको लिखना है और उसके बाद यहाँ से आप जो भी गाना सेट करना चाहते हैं ना, हिंदी, भोजपुरी, जो भी सिंगर का, वो यहाँ से कर सकते हैं बिल्कुल फ्री में, कोई भी पैसा नहीं देना है। तो एयरटेल में भी फ्री है और जियो में भी फ्री है, तो ये जियो के लिए है विंक म्यूजिक। ठीक है, यहाँ से सेट कर सकते हैं। सेट करने का तरीका है वो वही तरीका है, तो यहाँ सेट कर सकते हैं। अगर आप VI का सिम चलाते हैं तो आपको यहाँ पे लिखना है VI और सर्च करना है। ठीक है, और यहाँ पे आ जाएगा, देख सकते हैं।
तो यहाँ से भी आप सेट कर सकते हैं। अगर आप चाहते हैं कि BSNL में सेट करना, BSNL, ठीक है, और सर्च करना है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे आ जाएगा BSNL ऐप का, तो आप यहाँ से सेट कर सकते हैं। तो आपको मैं बता दिया जियो, एयरटेल, VI, BSNL 4 सिम के लिए बता दिया। तो आप मस्त तरीक़ा से इसमें से सेट कर सकते हैं अलग अलग सिम पे, और आसान तरीका बता दिया। और मेरे चैनल पे अगर आप नए आए हैं ओपन प्रॉब्लम टेक पे, तो लाइक कीजिए और साथ में सब्सक्राइब कीजिए, और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के पास शेयर कीजिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। थैंक यू सो मच।